एक छोटा सा प्यारा कुत्ता था जो इंसानों की तरह स्कूल जाता था। हर दिन क्लास में एक लड़की बैठती थी, मुस्कुराती, बात करती और वो कुत्ता उसे बहुत पसंद करने लगा। धीरे धीरे उसे लगा कि लड़की भी उसके करीब आ रही है। पर एक दिन उसने देखा कि वो लड़की किसी और लड़के के साथ हंस हंस कर चल रही थी। कुत्ते का दिल टूट गया। वो चुपचाप अपनी नोटबुक बंद करके स्कूल की सीढ़ियों पर अकेला बैठ गया। आंखों में आंसू थे, पर उसने खुद से कहा, प्यार में धोखा मिलता है, पर जिंदगी चलती रहती है। वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना।